आखिर अहमदाबाद से लंदन जाने वाले प्लेन में क्या हुआ? जब अहमदाबाद से प्लेन ने टेक ऑफ किया, लगभग प्लेन 625 फीट की ऊंचाई पर पहुंच ही गई थी। तभी प्लेन में कुछ ऐसा हुआ कि पायलट को इमरजेंसी मीडे कॉल लगाना पड़ा। तो देखो, ये मीडे कॉल तब लगाया जाता है जब प्लेन में कुछ खतरनाक दिक्कतें आ जाएं। और इसके ही कुछ देर बाद एरोप्लेन 475 फीट पर मिनट के रफ्तार से नीचे की तरफ जाने लगा और एक मेडिकल कॉलेज के ऊपर जाके क्रैश हो गया। क्रैश होते ही बहुत बड़ा धमाका हुआ और प्लेन में बैठे कुल 242 में से सिर्फ एक इंसान बचा और मेडिकल कॉलेज हॉस्टल के अंदर बहुत से डॉक्टर मारे गए। अब तो ये ब्लैक बॉक्स एनालिसिस होने के बाद ही पता चलेगा कि क्रैश हुआ तो हुआ कैसे।